वाओ ब्यूटीफुल। साले का खोपड़ी तोड़ साले का। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। एक्सक्यूज मी गाइस, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग। एक्चुअली मेरा फ़ोन का रिचार्ज खत्म हो गया, बोलो बीमारी हो गया शायद लग रहा है। अच्छा, तो मेरे फ्रेंड को कॉल करने थे, आपका फ़ोन दीजिएगा। नहीं। हाँ भाई, हाँ राज बोल रहा हूँ भाई। आप बोल। हाँ भाई जल्दी आ भाई। अभी नहीं, ऐसे कॉल नहीं किया, हम काम में आए थे, लेकिन सर हमको फट का बीमारी हो गया भाई। कुछ भी होते जा रहा है भाई, मतलब हो रहा है तो हो ही रहा है, मतलब समझ रहा ना। मेरा नंबर नहीं है भाई, हम दूसरा का फ़ोन से कॉल कर रहे हैं, उसका सामने उसका फ़ोन लेके बात कर रहे हैं और उसका सामने हम पाद रहे हैं मतलब। हाँ अबे नहीं बे साला, इसका प्रीति का मम्मी साला काला जादू कर दिया शायद, हमको लग रहा है। अच्छा। उसको सांस तो लेने दे बे। भाई हमको तो लग रहा है भाई, ऐसा लग रहा है तो साला होते ते जल्दी आ भाई, हमको फटका बीमारी हो रहा है। ठीक है, हम लेक में, ठीक है, एक कोना में छुप के जल्दी आ। हाँ हाँ ठीक है, थैंक यू सो मच। कैसे दिया आपको? नहीं दिया? अच्छा तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया।